बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, फार्मिंग आइडियाज नेशनल बिस्मिल्लाह की तरफ से सैयद वजीर और काफी खिदमत में आ रहा है। तो आज हम आपको गोट फार्मिंग के हवाले से काफ़ी लोग पाकिस्तान में ये कमेंट्स कर रहे थे, पूछ रहे थे गोट फार्मिंग का जो बिजनेस होता है वो किस तरह किया जाता है, और जानवरों को बिजनेस लेके उनकी खुराक, उनका तरीका कार, उनको रखने का तरीका, ये आपके साथ डिस्कस करेंगे कि जानवरों को कैसे लेना है, और जो ट्रेंडिंग बिजनेस पाकिस्तान में गोट फार्मिंग का चल रहा है इसके बारे में मुकम्मल गुफ्तगू करेंगे, और आपको बताएंगे कि आप कितने पैसों से ये कारोबार स्टार्ट कर सकते हैं, और अगर ये कारोबार आप आगे जाकर अपना बिजनेस बना सकते हैं। कल एक बंदे ने मुझे कमेंट किया था कि क्या गोट फार्मिंग में मैं अपने घर का खर्चा निकाल सकता हूँ, मैं अपने बाल बच्चे पाल सकता हूँ, ये भी एक सवाल था। इसके अलावा कुछ लोगों ने ये बताया तो किस तरह के जानवरों की खरीदो फरोख्त करनी चाहिए, कौन से जानवर दें जब हम गोट फार्मिंग करें। तो ये तमाम सवाल थे। फार्म के बारे में पूछा गया था, फार्म के बारे में पूछा गया था, तो मैं इसका जवाब आपको देने लगा हूँ। सबसे पहले आपको में एक बात होनी चाहिए। तो जो हम बात कर रहे थे गोट फार्मिंग में, इसमें आपने बिल्कुल छोटे से काम से स्टार्ट करना है, ना कोई परेशानी लेनी है, ना कोई ये ऐसे करना है। तो इसको आप एक बकरी से स्टार्ट करते हैं, 5 बकरियों से स्टार्ट कर सकते हैं, और इसमें आप ऐसा भी कर सकते हैं 10 बकरियां और 2 बकरे जो ब्रीडर होते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। पहली परबल आपकी गोश्त बढ़ाने वाली ब्रीड होनी चाहिए। गोश्त बढ़ाने वाली जो ब्रीड होगी ना, अगर आप उस पर काम करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। अगर आप ये लोगों ने बातें बताई कि फलां ब्रीड ले लें, इसका इतना महंगा जानवर ले लें, ये आपने कोशिश नहीं करनी। आपने छोटे से गांव से स्टार्ट करना है, बिल्कुल 2 मरले से, 1 मरले से, 5 मरले से अपना बिजनेस स्टार्ट करना है। जब ये आप बिजनेस स्टार्ट करेंगे, आपने जानवर लाने हैं, तो आप ऐसी मिक्स ब्रीड से काम स्टार्ट कर सकते हैं। वो बाद की बात है, आपने किस ब्रीड पे जाना है। बड़ी बकरियां होती हैं, मक्खी चीनी होती है, बीतल बकरियां होती हैं, साहिवाल नस्ल की होती हैं, और फैसलाबादी नस्ल भी बहुत मशहूर है पाकिस्तान में। इसके अलावा राजनपुरी बकरे हैं, वो बहुत मशहूर हैं। ये सारी ब्रीड पाकिस्तान में होती हैं। ये हमारी इब्तदाई वीडियो थी कि मैं आपको बताऊं, जब आपने एक दफ़ा इसमें चेन सिस्टम हो गया कि आपके पास 10 से 15 जानवर हो जाएंगे ना, तो आपके घर का खर्चा चलेगा। ठीक है, उसमें से 2 बकरे आप सेल कर सकते हैं, 2 बकरियां आप सेल कर सकते हैं, छोटे जानवर सेल कर सकते हैं। तो आपने इनकी खुराक को खुश चारा जात रखना है, लूसन रखना है, हे रखनी है। बाद लोग चराई पे भी रख सकते हैं। अगर आपके पास जमीन वगैरह है तो इसको चराई पे रख लें। अगर जमीन नहीं तो आप चराई के बगैर भी इस काम को कर सकते हैं। तो उसमें ये होता है कि आपने खुशक चारा जात, खुशक मंडे मिल जाते हैं और टीएमआर मिल जाता है। आप इस शहरों में जो लोग हैं ना जी, वो टीएमआर पे फार्मिंग कर रहे हैं। तो हमारा मतलब यही होता है कि आप जब आपका ये चेन बन जाएगा 20 से 25 जानवरों का, तो आपके घर जिस भाई ने ये सवाल किया था ना जी, इससे हम घर का खर्चा चला सकते हैं। अगर आपसे 20 जानवर रहते हैं, 25 हो जाते हैं। जब जरूरत पड़े आप 2 जानवर सेल कर लें, जब जरूरत पड़े आप 3 जानवर सेल कर सकते हैं। इससे आप अपने घर का खर्चा चला सकते हैं। तो जो गोट फार्मिंग होता है, बकरी फार्मिंग होता है, ये पूरी दुनिया में, इंडिया में जाकर देख लें, ऑस्ट्रेलिया में देख लें, पाकिस्तान में देख लें, अब इतनी ज्यादा इसकी मार्केटिंग हो रही है, इतना ज्यादा लोग इस पे फायदा हासिल कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान में अच्छे अच्छे फार्म बन गए हैं। तो उन फार्मों से लोग अपना फायदा हासिल कर रहे हैं। तो बहुत ज्यादा वीडियोस भी आ गई हैं जिन पे गाइडेंस मिलती है, लेकिन आपने लोगों की बातों में नहीं आना कि ये जी 1 बकरी रखी है, 2 बकरी। जब बंदा कोई जी लोगों की बातों में आएगा ना, तो लोग कोई काम नहीं करने देते। क्योंकि हमारा मतलब ये होता है कि गरीब फार्मर को ऊपर दिया जाए, गरीब फार्मर के लिए काम किया जाए, गरीब फार्मर के लिए बेहतर से बेहतर इसको आगे बढ़ाया जाए। तो अब जब हमारा मकसद यही है, तो इस तरह जब आप बकरियों का काम कर लेंगे ना, तो एक दफा आपको शुरू में थोड़ा सा होगा, इसकी मेडिकेशन का आपको पता चल जाएगा, आपने वैक्सीन कौन सी देनी है, इंजेक्शन कौन से लगाने हैं, और जानवरों की बीमारियों को किस तरह आपने कंट्रोल करना है। इसके अलावा जब आप देख लेंगे कि सर्दी से कैसे बचाव करना है, गर्मी से कैसे बचाव करना है, पानी इसको कितनी मिकदार में सारा दिन रखना है, पानी खुला रखें, जानवर खुले रखें, तो फिर आप देखेंगे कि आपकी ये फार्मिंग जबरदस्त होगी। क्योंकि जानवर बढ़ते जाएंगे, क्योंकि बाद में हम इनको रख नहीं सकते। जब जानवर बढ़ते जाएंगे, 50 हो जाएंगे। अब मैंने देखा है, हमारे काफी ज्यादा दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने 2-2 3-3 बकरियां स्टार्ट कर, 100 बकरी और बकरा उनके पास है, उनकी पूरी जो घर का खर्चा ये बकरियां चला रही हैं। तो इससे मेरा मकसद यही है कि
आज की वीडियो का मेरा फोकस ये है कि एक घर का खर्चा मुकम्मल जो है, बकरियों का कारोबार, गोट फार्मिंग कारोबार से आप बकरियों का कारोबार कर सकते हैं। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि जी हम अपना बिजनेस नहीं चला सकते। आप जब इसको चेन सिस्टम कर लेंगे, आपके हर साल जानवर सेल होना शुरू हो जाएंगे, मंथली भी सेल कर सकते हैं। और जो जानवर जो है ना सालाना, जो बकरे आपके तैयार हो जाएंगे, जो कुर्बानी के लिए तैयार होंगे, उनको आपने लहदा वो एक आपने बाड़ा बना लेना, उसमें कुर्बानी वाले बकरे आप सेल कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह के करम फजल से ये एक ऐसा बिजनेस है, ये इंशाल्लाह इसमें फायदा है। अगर थोड़ा बहुत नुकसान होता है तो वो उसकी फीस होती है। आप समझेंगे कि फीस दे रहे, कारोबार को सीखने की फीस दे रहे हैं, क्योंकि इसमें जानवर मरते भी हैं, बच्चे भी मरते हैं, लेकिन परेशान नहीं होना। जब आपका एक बिजनेस प्रॉपर शक्ल इख्तियार कर जाएगा तो फिर इंशाल्लाह ताला आपको इसमें कोई लॉस, कोई नुकसान नहीं होगा। आप बकरियों के कारोबार में बहुत आगे जाएंगे। और ये गोट फार्मिंग का बिजनेस जो है ना, मेरे पास सबूत है, जो बाहर उनके 5-5, 10 हजार बकरियों के फार्म बने हुए हैं, और वो गोश्त की पैदावार को पूरा नहीं कर सकते। जब जितनी भी गोश्त की पैदावार होती है वो पूरा नहीं हो सकता। इसी वाले से पाकिस्तान में जदीद फार्मिंग जो गोट फार्मिंग है, इस पे तवज्जो देनी चाहिए और लोगों को इसके ऊपर आना चाहिए और लोगों को कारोबार करवाना चाहिए। जो लोग बेचारे, किसी के पास 1 लाख है, 2 लाख है, 3 लाख है, वो कोई और कोशिश कर रहा है, अपना नुकसान करेगा जो पैसे उजाड़ कर, तो उसका मकसद ये होता है कि आप पैसे ना उजाड़े, हुए 3 लाख आप बकरियों में लगाए। अगर आपके पास 1 लाख है, आप 1 लाख से काम शुरू कर लें, 2 लाख है, 2 लाख से काम शुरू कर लें, 3 लाख है, 3 लाख से काम शुरू कर लें, तो इंशाल्लाह एक वक्त आएगा, यही काम आपको इंशाल्लाह एक आपका बिजनेस बन जाएगा, आपका शौक बन जाएगा। आपने शौक से करना, अगर आपको शौक नहीं तो आप ये बिजनेस ना करें, क्योंकि फिर आपकी तवज्जो नहीं होगी तो आपका लॉस होगा। आज मेरी वीडियो बनाने का मकसद यही था कि शौक के बाहर काम ना करें। और बकरियां जो होती है ना जी, ये घर का खर्चा निकाल लेती हैं, ये बंदे को, एक फैमिली को पाल सकती हैं, इसमें कोई मजाक नहीं। इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में फिर हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। पाकिस्तान।